जानकार है। मेरे को आनंद ने असिस्ट किया था 12 बजे, तो उसको एग्जैक्टली पता है कि शूट कैसे करना है। तो आप पहले एक बार आनंद से पूछ लो, फिर अगर वो कर पाएगा तो मैं ना आपका डायरेक्ट कॉन्टैक्ट दे दूँगा। तो आप मतलब हफ्ते भर में समझ लो आप, और कौशल एडिट कर ले, देखो एडिट में